सरकार में मंत्री व निषाद पार्टी के अध्यक्ष डॉक्टर संजय निषाद रविवार शाम सुल्तानपुर के विजित हुआ महावीरन धाम पहुंचे। यहां उन्होंने जगत गुरु रामभद्राचार्य से आशीर्वाद लिया। मीडिया से बात करते हुए उन्होंने विपक्ष की पार्टियों को बेईमान बताया। कहा, उपचुनाव हम जीतेंगे। प्रदेश में बेईमानों की फौज है। हमारे लोगों ने देश को आजाद करवाया, संविधान बना, हम संविधान में सुरक्षित हैं। बेईमान लोग हमारी सुरक्षा छीनने वाले हैं। संजय निषाद ने कहा, हम लोग एक मूल्य की राजनीति कर रहे हैं। हमारा मूल्य मोदी अमित शाह जानते हैं। मायावती और मुलायम सिंह, मायावती भी हमारा मूल्य जानती हैं, लेकिन मुलायम सिंह नहीं जानते। इन्हें हमने सत्ता से दूर कर दिया और सत्ता से दूर सारे लोग दुखी हैं और दुखी आत्मा कुछ ना कुछ बोलेंगी।